देखिए मेरे दोस्तों, ये बारिश के मौसम में आज पेड़ लगा रहे हैं हम लोग। आपसे गुजारिश है कि आप भी लगाइए। सभी लोगों को लगाना चाहिए ताकि वृक्षारोपण का बढ़ावा हो। पर्यावरण में ऐसे ही प्रदूषण हो रहा है। और ये देखिए गेंदा का फूल है, लग रहा है। हम लोग बहुत सारे वृक्ष को लेकर देखिए ये गेंदा फूल है। एक कौन फूल है जी? ये वाला ये व्हाइट प्लास्टिक फूल बोलते हैं इसको। ये देखिए गेंदा फूल का बिया है। ये गुलाब का ये है, गुलाब का है। ये आम है। ये आम का गुठली है। ये अमरूद का बिया है। और इसी को हम लोग ये जो है अड़हुल है। कि आपसे गुजारिश है कि आप भी लगाइए, पर्यावरण को शुद्ध बनाइए।